माइक्रोवेव में पीनट्स रोस्ट करने के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं रॉ पीनट्स। और अब मैं यहाँ इसको टर्न टेबल के ऊपर सेट कर देती हूँ। अब मैं यहाँ माइक्रो मोड पर जाऊंगी और यहाँ टाइमिंग इसमें सेट करूंगी 2 मिनट का और अब इसे स्टार्ट कर दूंगी। तो अब यहाँ टाइमिंग ओवर हो चुका है, पीनट्स निकाल लेते हैं। और यहाँ मैं इसमें ऐड करूंगी ब्लैक सॉल्ट। आप व्हाइट चाहें तो व्हाइट भी ऐड कर सकते हैं और इसको आप अपने घर में चाय के साथ खाइए और एंजॉय कीजिए। और हाँ, अगर आपने इसकी क्वांटिटी ज़्यादा रखी है, कम कर रखी है, उसके अकॉर्डिंग आप टाइमिंग एडजस्ट कर सकते हैं, ज़्यादा या कम कर सकते हैं। तो नेक्स्ट टाइम फिर मिलते हैं कैसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।